महबबत चांसा मेरे सपनों के आस्मान पे लटका करता था मैं जब प्यार से उसे देखती तो वो बड़े गुरूर से अपनी जुल्फे जटका करता था मुझे लगनी लगा था कि मैं सायद महबबत के काबिल नहीं या खुदा ने भूल से उसे मेरी किस्मत में किया सामिल नहीं फिर एक दिन अचानक से कोल्डरिंग का ग्लास लिए एक पार्टी में तुम मेरे सामने आ गए ना जाने क्या था तुम्हारी मुश्कुराहट में जो तुम पहली नजर में ही मेरे दिल को भाग गए बड़ी पूश परताल के बाद जाना कि तुम मेरी ही रिष्टेदारी में आते हो सबसे हसते बोलते हो पर ना जाने मुझसे ही क्यों नजरे चुगाते हो सायद जो मन में थी बाद वो तुम्हारे मन तक पहुँच गई थी इसलिए तुमने उस तिन पहली बार बड़ी प्यारी सी मुश्कान के साथ कैसी हो मुझसे ये बात कही थी ससका हूँ तो उस मुश्कान को सोचते हुए मैं कई रातों तक सो ना पाई ना जाने क्या सुरूर था उसमें जो चोड लगने के बाद भी मैं रो ना पाई अब यकीन होने लगा था कि महबबत ने मेरी अरजी मनजूर कर ली है मेरी किस्मत ने खुद से ही प्यार की रंड़त अपने आप में भर ली है दिन बेते तुम करीब भी आए मगर कुछ कह ना सके और हम भी दुनिया से इतना डरते रहे कि महबबत के तेज तूफानों में भी बह ना सके किस्मत ने फिर से मुझे ये एहसास करा दिया कि महबबत मेरी जिंदिगी का हिस्सा नहीं हो सकता इसमें जुदाई की कहानिया तो होंगी मगर प्यार भरा कोई खुस्नमा किस्सा नहीं हो सकता को सालों बाद सुना कि तुम्हारे दिल को कोई और भाग गया है मेरी खामोसी के बाद तुम्हारी जिंदिगी में किसी और मौसम का रंग छा गया है थोड़ा मायोस भी हुई थी मगर खुस थी तुम्हें खुस देखकर मैं तो इतनी नादान थी कि हसरत पूरी कर लेती थी तुम्हारी तस्वीर से ही अपनी आखे सेखकर फिर अचानक से खबर आई कि जिंदिगी तुम्हारी भी मेरी तरह वीरान हो गई कोई थी जो तुमसे पहले प्यार करती थी मगर अचानक से वो अंजान हो गई मुझे खुस होना चाहिए था मगर मैं तुम्हारी मायोसी से मायोस हो रही थी तुम अब भी मुझ में हो मैंने एहसास किया था जब मैं दुआओं में तुम्हें याद करके रो रही थी मगर तुम लोटा है फिर से मेरे पास मेरे सूने दिल की जमीन में हरियाली लाने को मैं उस तिन जान पाई की किस्मत ने तुझे मुझ से दूर किया था बहुत पास लाने को मैंने बहुत राते रोकर हर दिन मायोसी की गोद में बिताया है सच कहूं तो तुम्हारी बेदर दियादों ने मुझे बहुत सताया है मगर अब जब तुम्हें अपनी सासों के करीब मैसूश करती हूँ तो अपने पिछले सारे गम भूल जाती हूँ तुम मेरे लिए इतनी एहमियत रखते हो कि तुम्हें अपना कहते ही मैं घमंड से फूल जाती हूँ अब बस इस महबबत में हम दोनों गहराई तक खो जाएंगे जल्दी से हो हमारी साधी फिर हम हमेशा के लिए एक हो जाएंगे मेरी महबबत का मतलब है कि मैं तुम्हें हमेशा मुश्क उडाते और आगे बढ़ता हुआ देखती रहू तुम बस हसते रहो अपनी जिन्दगी में और मैं तुम्हें खुश देखकर अपनी आखे सेखती रहू अगर आपने किसी से सची महबबत की है न तो हमारा चैनल जरूर सस्ट्राइब कीजिएगा